आज मैं और हर्षिल हमारे मामा जी की मुर्गी पालन कारोबार को देखने आए हुए हैं। और ये है हर्षिल, से हाय हर्षिल। और ये हमारे मामा जी के बेटे सन्नी। और ये बता रहे हैं कि किस तरीके से मुर्गी जो है रोज़ 48 कितने घंटे में 28 घंटे में एक मुर्गा देती है। ये आप देख सकते हैं किस तरीके से मुर्गी अंडा देती है। और अंडा जो है यहाँ से ड्रैग होकर यहाँ आ जाएगा और फिर इसको ऐसे उठाकर और फिर इसको ट्रे में डाल लिया जाता है। हम देख सकते हैं इसको। यहाँ पर लगभग 20,000 मुर्गियाँ हैं जो रोज़ाना लगभग 18,000 अंडे जो है 28 घंटे में, यानी कि 2 घंटे ज़्यादा 4 घंटे ज़्यादा जो है लेते हैं। या पूरा का पूरा देख सकते हैं हम लोग शेड इसका।